अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हदीका कियानी और आप लोग देख रहे हैं आपके सितारे। मेरी और मेरी टीम की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। हमारे साथ है हमारी प्यारी सी टैरो कार्ड रीडर आलिया नज़ीर, मेरे क्यूट से नोनी, माय बडी टोनी और ऑडियंस में डब्लू बबलू और उनके साथ सलाम अदाब। वो पहले ही चुके हैं। क्या कहने जी, मक्खन खा ढोल कड़ा ना चुके हैं, बकरियां दे पत्ते खा गई हैं। नोनी तुम्हारी आवाज को क्या हुआ है? यार छोड़ो, आज मेरी आवाज ठीक नहीं है। आवाज तो लग दे तेन बिल्ली पै गई। हाय हाय, आवाज को नजर लग गई, क्या हो गया? वो कुछ नहीं ना, मैंने एक्चुअली खट्टे के साथ बंद खा लिया। नोनी ने खट्टे के साथ बंद खा लिया। ओए थे फटना जाइयो भाई। सुनिए, मक्खन किसने रखा नाम आपका? इनका नाम मक्खन है। हाँ जी, आई हेट मक्खन। पर ये कैसा मक्खन है? ये ग्रीस वाला मक्खन है। तीन भरा आए ने दीका जी, और एडे गरीब ने, एदे अब्बे ने ना सिर्फ चीजा दे नाम रखे ने, लै ते सकदा नहीं। एदा नाम मक्खन है। इस तो बड़े मुंडे दा नाम जैम है। हाउ अबाउट वो चीज? इना दा एक भरा खुसरा भी है, ओदा नाम चीज है। आप ढोलक बजाते हैं? और ढोलक भाई जिथे गए साडा माड़ी होई, जिथे गए ओदा तू जनो जम्मिया, तेरे अब्बे ने भी माड़ी होई। ਉਹਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਮੋਤੀ ਚੂਰ ਦੇ ਲੱਡੂ ਕਢਵਾਏ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਗਟਰ ਖਲਵਾ ਤੇ। ਆਪ ਮੱਖਣ ਖਾ ਕੇ ਢੋਲਕ ਬਜਾਤੇ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਮੱਖਣ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਮੱਖਣ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖਾਂਦਾ। ਤੂੰ ਵਾਕਈ ਮੱਖਣ ਹੈ? ਹਾਂ ਵੀਰੇ। ਨਾਨੀ ਇਹ ਉਹ ਮੱਖਣ ਹੀ ਜਦੋਂ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਤਾਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੱਖਣ ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ ਪਾ ਦਿਓ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਕੀ, ਗਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਵਜਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਗਾਈਦਾ ਵੀ ਹੈ ਵਜਾਈਦਾ। ਪਰਸੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਸਨ, ਸਾਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਬਰਾਤ ਆ। ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਕਿਉਂ? ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣ, ਮੈਂ ਸ਼ੇਖਾਂ ਦੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਤੇ ਗਿਆ। ਹਾਂ, ਫਿਰ ਕੀ? ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੈਂ ਗਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਖ ਨਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਖੁਸ਼ ਕੀਤਾ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰੋ। ਟੇਪ ਲਾ ਕੇ ਆਪ ਨੱਚਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਇੱਕ ਸ਼ੇਖ ਦੇ ਘਰ ਮੰਗਤਾ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕੁਛ ਦਿਓ। ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਸਾਈਕਲ ਕੱਢ ਕੇ ਝੂਟੇ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਇੰਨੇ ਝੂਟੇ ਦਿੱਤੇ, ਇੰਨੇ ਝੂਟੇ ਮੰਗਦੇ, ਹਲ 150 ਹੋ ਗਏ। ਇੱਕ ਸ਼ੇਖ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਨਾ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਤੇ ਫਾਇਰ ਬ੍ਰਿਗੇਡ ਨੂੰ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮਿਸ ਕਾਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਿਆ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ? ਇਹ ਬਜਾ ਕੇ ਬਤਾਏ, ਇਹ ਬਜਾ ਕੇ ਬਤਾਏ। ਝਾਂਜਰ ਦੀ ਪਾਵਾਂ ਚਣਕਾ, ਇਸ ਪੈਰ ਨਾਲ ਝਾਂਜਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤੇਰੀ। ਤੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹ ਸੰਦਲ ਦੀ ਪਾਵਾਂ ਝਣਕਾ। ਝਾਂਜਰ ਦੀ ਪਾਵਾਂ ਚਣਕਾ, ਨਾ ਨਾ ਨਾਲ ਗਾਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਗਾਣਾ ਵੀ। ਝਾਂਜਰ ਦੀ ਪਾਵਾਂ ਚਣਕਾ, ਕਮ ਆਨ ਟੂ ਲੈਟਸ ਡੂ, ਨਾ ਨਾ ਚੜੁਲੀ ਦਾ ਫੁਆ, ਲਗਾਏ ਦਿਲ ਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ, ਆਜ ਮਰਦੀ ਭਾਵਾਂ ਫਿਟਕਾਰ। ਨਾ ਤੇਰੀ ਢੋਲਕ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਠੀਕ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੂੰਹ ਦੀ ਮੈਚਿੰਗ ਬੂਟਾ ਨਾ ਕੀਤੀ। ਅੱਛਾ ਅੰਕਲ, ਆ ਬਾਕੀ ਮਿਊਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈ? ਮੈਂ ਐਸਾ ਸੋਹਣਾ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ। ਲੇਕਿਨ ਆਪਕੀ ਮੂੰਹ ਰੋਨੇ ਵਾਲਾ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਮੇਰਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਇਦਾਂ ਦਾ। ਨਹੀਂ, ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਫੰਕਸ਼ਨ, ਪਿਸ਼ੌਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰਨ ਚਲੇ ਗਏ। ਆ ਫਿਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਤੇ ਨਾ ਨਾ ਹੋਇਆ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਨੇ ਯਾਰ, ਬੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ ਨੇ। ਸੁਣੇ, ਵੈਸੇ ਆਪਕੋ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੈਸੇ ਕਰਤੇ ਹੈ ਲੋਕ? ਹਮੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਯੋ ਯੋ ਹੈ ਗਿਆ ਬਾਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਦਮ ਕਰਾਇਆ, ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਡਿਆ। ਜਿਹਨੇ ਦਮ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ। ਆਪਕੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਮੇ ਉਸਤਾਦ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਉੱਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ। ਕਿਉਂ? ਜਿਹਦਾ ਉਸਤਾਦ ਹੀ ਇਹ ਵੇ, ਉਹਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਕੀ ਹੋਏ? ਯਾਨੀ ਸੋਚੇ ਮੱਖਣ ਕੋ ਉੱਲੀ ਲੱਗੀ ਵੀ? ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ। ਆਪ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਤਨੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਜੀ 12। ਤੋ ਸਾਰੇ ਆਪ ਜੈਸੇ ਹੀ ਹੈ? ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਸੋਹਣਾ ਮੈਂ ਹਾਂ। ਤੂੰ ਹੈ ਨੋਨੀ? ਬਾਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਇੰਜਨ ਹੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਦੇਖਿਆ ਜੀ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੱਖਣ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਹਰ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ 3 ਵਾਰੀ ਮੇਰਾ ਸਦਕਾ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਗਾਉਂਦਾ ਨਾ। ਮੇਰੀ ਅੰਮੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੂੰ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਣਾ ਜਿਵੇਂ ਚੰਨ ਨਹੀਂ ਗਾਉਣ ਡਿਆ। ਚਲੋ, ਆਪੇ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਤੇ ਸੜ ਗਈ ਨਾ ਉਹਦੀ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਵਾਹਦ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਕੁੱਤਾ ਰੋਜ਼ ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦਾ, 15 ਮਿੰਟ ਦੇਖਦਾ, ਫਿਰ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਦਫਾ ਕਰੀਆ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੁੱਤਾ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਚੱਲ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ। ਕੁੱਤਾ ਘਰੋਂ ਸਾਬਣ ਤੌਲੀਆ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ।
ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿ ਕੇ ਨਵਾਇਆ, ਖੁਸ਼ ਕੀਤਾ, ਪਰਫਿਊਮ ਲਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਵੱਢਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁੱਤਿਆਂ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਵੱਢਣ ਦੇ ਆ? ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਏਡਾ ਵੀ ਕੁੱਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੁੱਤਾ ਇਹਨੂੰ ਪੈਣ ਆਇਆ, ਇਹ ਦੌੜ ਗਿਆ, ਕੁੱਤਾ ਦੇ ਮਗਰ ਦੌੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਤੂੰ ਦੌੜਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਦੌੜਨਾ? ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਤੇ ਰੋਈ ਜਾਏ ਕਿ ਚਾਨਰ ਕਾ ਪੁੱਤ ਆ ਕਿੱਥੋਂ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਚਾਨਣੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਰੋਈ ਜਾਵੇ, ਇਹਦਾ ਦਾਦਾ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਵੀ ਰੋਈ ਜਾਵੇ, ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਮਹੱਲੇਦਾਰ ਅੰਨਾ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਵੀ ਰੋਈ ਜਾਵੇ। ਪਤਾ ਕੀ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ ਆਏ ਓਏ ਹੋਏ ਛੋਟੇ ਲੈ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਉਹ ਕੁੱਟਿਆ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਹਾਂਜੀ, ਨਾਨਕੇ ਮੇਰੇ ਆਏ, ਦਾਦਕੇ ਮੇਰੇ ਆਏ, ਦਾਦੀ ਮੇਰੀ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚੁੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਉਹਨੇ ਚੁੱਕ ਦੇ ਤੰਦੂਰ ਚ ਸੁੱਟਤਾ, ਔਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਘਬਰਾਇਆ, ਇਹ ਪੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ। ਦਾਦੀ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚੁੱਕਿਆ, ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਛਾਲੇ ਨਿਕਲੇ। ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਚਿਹਰਾ ਨਾ ਦਿਖਾਵੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਦਾਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੇ ਮੁੰਡਾ ਸੋਹਣਾ ਏਡਾ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਲਾ, ਏਡੀ ਏਡੀ ਤੇ ਅੱਖ ਸੀ ਮੇਰੀ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਮੱਝ ਦਾ ਬੱਚਾ ਸੀ ਉਦੋਂ। ਆਖੋ ਕੋ ਕਿਆ ਹੁਆ? ਅੱਖਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਐਡੀ ਐਡੀ ਮੋਟੀ ਅੱਖ, ਇਹਨੂੰ ਜੰਮਦੇ ਹੀ ਪੂੰਡ ਲੜ ਗਿਆ ਸੀ। ਦਾਦੀ ਜੀ ਨੇ ਲਾਡ ਤੋਂ ਕੀਆ ਹੋਗਾ, ਮੱਥੇ ਚੁੰਮੀ ਜਾਣ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਥੂ ਥੂ ਕਰੀ ਜਾਵੇ। ਦਾਦੀ ਨੇ ਆਪਕੋ ਖਿਲਾਇਆ? ਹਾਂ, ਦਾਦੀ ਮੇਰੀ ਨੇ ਸ਼ਹਿਦ ਲਿਆਂਦਾ ਕਿਤੋਂ ਮੰਗ ਕੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਗੁੜਤੀ ਨੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤੀ। ਓਏ ਸ਼ਹਿਦ? ਹਾਂ, ਸ਼ਹਿਦ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਚ ਗਿਆ, ਸ਼ਹਿਦ ਚੀਕਾਂ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਨਕੀ ਆ ਗਏ। ਅੱਛਾ, ਮਾਮਾ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਆਇਆ, ਮਾਮੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ, ਮਾਮਾ ਮੇਰਾ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਲਈ ਫਿਰੇ ਮੈਨੂੰ, ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੰਗਿਆ ਉਹਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਡਾ ਹੋਇਆ, ਸਕੂਲ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੱਡਾ ਕਰ ਲੈ, ਐਡਾ ਤੇ ਬਾਂਦਰ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੇਰੇ ਦਾਦੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾਓ, ਅੱਲਾ ਜਨਤਾ 'ਚ ਕਰ ਕਰੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਆ। ਹੋ ਹੀ ਜਾਣਾ ਸੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਜਬ ਆਪ 4 ਸਾਲ ਕੇ ਥੇ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ? 4 ਸਾਲ ਦੇ ਸੀ, ਪੂਰਾ ਕੁਣਬਾ ਮੇਰਾ ਨਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਲ ਛੱਡਣ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਓਏ ਹੋਏ, ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ? ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਕਿ ਕਿਧਰੇ ਵਾਪਸ ਨਾ ਆ ਜਾਏ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਰਾਜ ਚਿੱਕੜ ਖਾਂਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਸਕੂਲ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ 3ਜੀ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਬਸ ਵਹੀ ਤੱਕ। ਅੱਗੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੜਨ ਲੱਗ ਪਏ ਸਨ। 3ਜੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਇਹਨੂੰ ਮਾਸਟਰ ਕਹਿੰਦਾ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ, ਕਹਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ? ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਹਾਂ ਸਵਾਲ ਹੀ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਦੁੱਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਤੇ ਕੂੜ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਸਿੰਗਰ ਹੋ। ਓਏ ਮੱਖਣ, ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਲੱਸੀ ਬਣਾ ਲੈਣੀ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਹੁਣ। ਔਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਤੀਕਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਹੀ ਲੈ। ਅਤੀਕਾ ਬਾਜੀ? ਅਤੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਓਏ ਹਦੀਕਾ ਨਾ ਓਏ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਕੋਈ ਨਾ ਬੋਲੇ। ਡੌਲ, ਪਤਾ ਕੀ ਬਾਤ? ਨਹੀਂ, ਆਪਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਆਪਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਡੌਲ ਵੀ ਡਰਾਉਣਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਆਜ ਕੇ ਗੈਸਟ ਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਯੰਗ ਹੈ। ਹਮਾਰੇ ਪਹਿਲੇ ਗੈਸਟ ਹੈ, ਵੋ ਕਮੇਡੀਅਨ ਵੀ ਹੈ, ਸਿਟਕੋਮਸ ਮੇ ਆਤੇ ਹੈ, ਸੀਰੀਅਸ ਰੋਲਸ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਿਸਮ ਕੇ ਕੈਰੇਕਟਰਸ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਰਾਈਟਰ ਵੀ ਹੈ ਸਾਥ ਮੇ, ਔਰ ਮਾਡਲਿੰਗ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਵਾਓ, ਅਹਿਮਦ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਕੇ ਲੀਏ ਬਹੁਤ ਸੀ ਤਾਲੀਆਂ। ਔਰ ਜੋ ਹਮਾਰੀ ਦੂਸਰੀ ਗੈਸਟ ਹੈ, ਵੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੀ ਸੀ, ਪਟੀਟ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਿਊਟ ਸੀ, ਮਾਡਲ ਹੈ ਔਰ ਐਕਟਰੈਸ ਵੀ ਹੈ। ਉਨਸੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਉਨਕੀ ਲਾਈਫ ਕੇ ਜਰਨੀ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੀ ਹੈ ਵੋ ਆਗੇ ਆਪਣੇ ਕਰੀਅਰ ਮੇਂ। ਪੁੱਟ ਯੂਰ ਹੈਂਡਸ ਟੁਗੈਦਰ ਫਾਰ ਜ਼ਾਰੀਆ ਖਾਨ। ਕੈਸੇ ਅਹਿਮਦ? ਮੈਂ ਬਸ ਐਸਾ ਹੀ ਹੂੰ। ਹਾਊ ਇਜ਼ ਲਾਈਫ? ਲਾਈਫ ਬਸ ਠੀਕ ਹੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹਾ ਅੱਛਾ ਪੈਂਟ ਕੋਟ ਪਾ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ, ਬੇਗਮ ਤੁਹਾਡਾ 20 ਰੁਪੀਸ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਜ਼ਾਰੀਆ, ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ? ਨੋਨੀ ਕੇ ਲਈ ਮੈਂ ਸ਼ਰਬਤ ਦੇ ਤੂਤ ਸੇ ਲਾਇਆ ਹੂੰ, ਵੈਸੇ ਵਾਹ, ਗਲਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ। ਅਗਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੱਖਣ ਚੱਟ ਲਵੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਏ, ਗਲਾ ਤੇਰਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਵੈਸੇ ਤੂੰ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਅਮੀ ਜ਼ਰਾ ਬਤਾਏ ਆਪਣੇ ਚਾਈਲਡਹੁੱਡ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ। ਅਹਿਮਦ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾ, ਖਾਮੋਸ਼ ਸਾ ਬੱਚਾ ਥਾ, ਖੁਦ ਹੀ ਖੇਲਤਾ ਰਹਿਤਾ, ਮਿੱਟੀ ਖਾ ਲੈਤਾ, ਖੁਦ ਹੀ ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਖਾਂਦਾ ਸੀ, ਬੜੀ ਮਿੱਟੀ ਖਾਦੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰੋਂ ਤੇ ਮਕਾਨ ਬਣ ਕੇ ਨਿਕਲਦਾ ਹੋਣਾ। ਭਈ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਕਿਆ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਵੋ ਚੌਕ ਵੀ ਖਾਤੇ ਹੈ, ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਤੋ ਹਾਥ ਮੇਂ ਕੁਛ ਵੀ ਆਏ, ਪੈਨਸਿਲ ਹੋਗੀ ਤੋ ਯੇ ਮੂੰਹ ਡਾਲ। ਮੈਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਚੌਕਲੇਟ ਹੀ ਖਾਦਾ ਹੈ। ਅਹਿਮਦ, ਔਰ ਕਾਮੋ ਕਾ ਪਤਾ ਥਾ ਯੇ ਮਾਡਲਿੰਗ ਔਰ ਐਕਟਿੰਗ ਕੀ ਤਰਫ ਆਨਾ ਆਪਨੇ? ਮੇਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ੀਰੋ ਰੁਝਾਨ ਥਾ, ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਫਿਲਮੇਂ ਵੀ ਇਤਨੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਜਾਤੀ ਥੀ, ਔਰ ਨਾ ਕਭੀ ਮੈਨੇ ਸੋਚਾ ਥਾ, ਨਾ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਕਭੀ ਕੋਈ ਥੀਏਟਰ ਵਗੈਰਾ, ਕਿਸੀ ਚੀਜ਼ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਥਾ। ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਵੱਜੋ ਥੀ, ਸਾਰੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਡਾਕਟਰਸ ਟਾਈਪ ਥੇ ਹਮਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਮੇਂ,
तो मैं बीच में रात को जब बैठता था तो बुक खोल के तो अपने ही मेरे ख्याल ज़हन का कहीं और चला जाता था ख्यालों में, पता नहीं कहानियाँ सी चलती रहती थी अजीबोगरीब सी, और कोई एक्सपेक्ट ही नहीं करता था कि ये लड़का, जो मैं बड़ा शाय भी था बचपन में भी और शायद अभी भी हूँ, तो वो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता था कि ये इस फील्ड में आ जाएगा। असल में शुरू में मैंने थिएटर किया है 3-4 साल कॉलेज में किया था, वो भी एक्सीडेंटली हुआ था कि कॉलेज में उनको वेलकम पार्टी के लिए कुछ चाहिए था लड़का, एक अजीब सा एक लैब अटेंडेंट बनाना था जो हवानक सा बैठा हुआ है, तो पता नहीं उन्हें मेरे में क्या नजर आया, उन्होंने कहा कि तुम ये करो कैरेक्टर। तो पढ़ाई के साथ साथ मैं ये करता रहा कॉलेज की तरफ से भी, फिर बाहर भी किया हमने अलहमरा वगैरह में, इंडिया ड्रामा लेके गए अपना, वहाँ पे किया हमने। एग्जैक्ट स्क्रिप्ट बोलते हो या फिर अपना कुछ फिल्मबदी भी करते हो? जब मैं नया आया था तो मैं चेंजेस वगैरह थोड़ी बहुत करता था। अच्छा। लेकिन फिर बाद में मैंने खुद भी लिखना शुरू किया तो मुझे थोड़ा एहसास हुआ कि जब आप राइटर की लाइन तो खराब करते हैं तो उसके दिल पे क्या गुजरती है। राइटर आप कब बने? एक नेचुरली इंटरेस्ट था कि मैं स्क्रिप्ट पढ़ता बहुत था, कि जो मैं सीन्स मेरे नहीं भी हैं मैं शुरू से लेकर आखिर तक स्क्रिप्ट मैंने जरूर पढ़ना था, मुझे बड़ा मजा आता था स्क्रिप्ट पढ़ के। तो मैंने कुछ 8-10-15-20 एपिसोड एक्टिंग के किए, तो उसके बाद मैंने उनसे कहा कि मैं एक लिख के भी दूँ, मुझे जहन में भी आइडिया आया। तो वो फिर मैंने ऐसे टूटा बूटा लिखा, उन्होंने कहा कि सही है, उसी से जर्नी शुरू हुई। मैंने ना एक्टिंग सीखी है कहीं से, ना कोई स्क्रिप्ट राइटिंग सीखी है, सेल्फ लर्न्ड हो, देख देख के सीखा है जी। ज़ारिया का बचपन कैसा था? मेरा बचपन बहुत नॉटी सा था, बड़ा डॉल्स के साथ खेलती थी, बहुत ज्यादा खेलती थी। अच्छा, मैस कम्युनिकेशन के अंदर किया हुआ है मास्टर्स जी? मैस कम्युनिकेशन और सहाफत पढ़ने के बाद आप इस फील्ड में आए मॉडलिंग एक्टिंग जी? आप ये समझ लें कि मॉडलिंग और एक्टिंग जो था वो बचपन से स्कूल से ही मेरे अंदर था। इन्होंने खराब होना होता बचपन तो पता चल जाता जी। नहीं ताजी मैं तुम्हें गल दस जो मैं निकाह जी ना मेरे प्यार को गुरु बजा होता सी, लोकी इन्हें बांतरी का बच्चा कहते थे। ज़ारिया शीशे के सामने खड़े होकर एक्टिंग करती थी? शीशे के सामने खड़े होकर अभी भी करती हूँ। फर्ज करो मैं शीशा हूँ, आप कुछ कहो, चलो कह दो तुम मेरे ब्रदर हो। नहीं, आपके लिप्स मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं। चलो इसको शीशा समझो और देखो क्या निकलता है। सिचुएशन क्या है? सिचुएशन ये है कि ये आपका हीरो है और आप जो है वो इसकी सिस्टर है। हीरो की सिस्टर? आप भी हीरो है ना, लेकिन आपका हीरो और है। ओ मक्खन खा है, मक्खन खा दिताया है ना। नहीं नहीं, नोनी आपको बहुत चाहता है। अच्छा, और वो चाहता है कि आपकी शादी किसी अच्छे घर में हो जाए। ये आपको प्रपोज कर रहा है और आप आगे से इसको बिल्कुल रिजेक्ट कर रही हैं। चले प्रपोज करें मुझे। ज़ारिया, आई लाइक यू। मेरे ये लोग कह रहे हैं ना। आई लाइक यू टू। ओ एज अ ब्रदर। और इसके अलावा मेरा दूसरा ड्रामा इश्क ज़ात के नाम से, उसमें मैं एक सिख फैमिली से हूँ और कनाडा से आए हैं हम, और बड़ी कोई गुस्से वाली लड़की है। और कितना गुस्सा आपने किया? बहुत ज्यादा गुस्सा किया। रोटी नहीं ना टाइम पे मिली। एक जिद्दी सी लड़की है और वो बस जो चाहिए वो चाहिए। अच्छा चलो ठीक है, मांगो। क्या मांगती हो? आलम पना। हाँ जी। आज आप मूड में? हाँ जी। मेरे पिछले 50 रुपए तो दे दो। आलम पना, मेरी घड़ी चोरी होगी आपकी सल्तनत में। तो मैं किस में शक है? तुम्हारे थे। Let's take a short break. We'll be right back. चढ़ते चढ़ते पसीना आ गया, चढ़ते चढ़ते पसीना आ गया, सामने देखा हदीका मैम आ गई। हाय अल्लाह। इस तरह के शेर मैंने बड़े होते। मैंने उसे प्यार किया था, उसने मेरे कलेजे में लात मारी। और इस तरह का कोई फजूल शेर आता है? ये जो कहते हैं कुछ और करके दिखाऊं। तो आपके सितारे हमारे साथ हैं हमारे प्यारे प्यारे गेस्ट ज़ारिया खान और अहमद अब्दुल रहमान। क्या ख्याल है कि हमें इस टाइम ऑडियंस की तरफ जाना चाहिए? और जाना चाहिए। आप खड़े करोगे सिंगर? नहीं नहीं, आप तो उस्ताद लोग हैं ना। हाय हाय, सिंगर ही किया है। सिंगर का कहा है, मंगल का नहीं। यहाँ से मैं जमीन तू आसमां, मैं दाग हूँ तू चांद सा, तू बारिश है मरे तू हूँ, मैं धुन कोई तू राग, मैनु अपना बना ला मेरी हीरिए, मैनु अपना बना ला मेरी हीरिए, मरना है तेरा बन के। ये मेरा गाना नहीं है। भाई गजनी है, गजनी का
रिन्यू हुआ हुआ है। ये मेलेडी हमारी है। मुझे असल में ना खुशी हुई थी कि नहीं नहीं ऐसे नहीं कहते, बात ये है कि आपने अच्छा किया गा लिया, लेकिन ये मेरा गाना नहीं है, मेरा ओरिजिनल गाना बूहे बारी है, और ये जिसने भी गाया उसने क्रेडिट भी नहीं दिया, और यूट्यूब के ऊपर ये जाहिर है चल भी रहा है, लेकिन गलत बात है। आई थिंक आर्टिस्ट को गलत बात है ना, आई थिंक जो ओरिजिनल आर्टिस्ट होता है उसको क्रेडिट तो देना चाहिए ना, ये तो हमारा हक है। आपके ओरिजिनल गाने की एक लाइन सुना देता हूं। चन चढ़े आते सारे लोकी पे तक दे, वेरी गुड, डूंगे पानी आच फिर दीवे पे बल दे, कंडे लग जांगी कच्चा कड़ा बन के, कंडे लग जांगी कच्चा कड़ा बन के, मैं आवांगी हवा बन के, बूहे बारियां हाय बूहे बारियां। मोगेम्बो खुश हुआ। क्या करते हैं आप? जींस सिलाई करता हूं फैक्ट्री में। अच्छा, ये तो बड़ा मुश्किल काम है। जींस मैं प्रोफेशनली सिंगर बनना चाहता हूं, स्ट्रगल कर रहा हूं मैं, काफी सारे इवेंट्स पे मैं परफॉर्म करके आता हूं जाके। स्ट्रगल लाइफ के अंदर जो है ना इंपॉर्टेंट है, स्ट्रगल लाइफ का हिस्सा है, स्ट्रगल करने से बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए जी, बिल्कुल ऐसे। और इंसान को अपनी मंजिल जो है वो मिल जाती है स्ट्रगल करने से। तो चाहना तेनु भाग लगण मक्खन खाने से गिर दो, कामयाब होना चाहना तो मक्खन नु चपेट मार उठो। सेकंड सिंगर ये एक पाकिस्तानी सॉन्ग है, उसी वही आपको सुनाना चाह रहा हूं। एहो जे बंदे गाना गाने से पहले कह रहे हैं मैं बैंक पे जॉब करता था मुझे निकाल दिया। नहीं नहीं, कितनी स्माइलिंग सी पर्सनालिटी है। क्यूट, हंसते हैं तो आंखें बंद हो जाती हैं। क्यूट, रोते हैं तो सांस बंद। करो मैं नजारा जदों दी तस्वीर दा, पैंदा है भुलेखा मैनू सोनी ससीर दा, करो मैं नजारा। वेरी गुड। नजारा जदों ज़ारिया के हुसन का, भुलेखा मैनू सकी हमशीर। शेर मेरे अपने ही है लिखे हुए, एक बंद सुनाना चाह रहा हूं। क्या बात है, एक बंद और एक मक्खन सुनाओ। इस एज में शेर और शायरियां शुरू हो गईं, अल्लाह खैर करे जी। कभी चूड़ी पहनती हो कभी मेहंदी लगाती हो, यूं ही तुम सादा रहते भी कभी खुद को सजाती हो, कभी जो मूड अच्छा हो तो अच्छा बोलती हो तुम, कभी गुस्सा जो आया हो बहुत कुछ बोल जाती हो। होए होए, और इसके बाद आपने ज़ारिया की तरफ भी देखा है। मुझे तुमसे मोहब्बत है, कभी जो कहना मैं चाहूँ कभी कहने से पहले ही मेरे तुम रूठ जाती हो। होए होए, कभी चूड़ी पहनती हो कभी मेहंदी लगाती हो, जब घर की बेल दो तो भाइयों से पैंटी पड़वाती हो। वैसे इसका जो अंदाजे बयां था ना वो बड़ा शायरों वाला था, और वजन भी सही था। वजन तो माशाल्लाह इसका बहुत है जी। मैं शेर अर्ज करना चाहूंगा जी। माशाल्लाह जितने आप ताकतवर है आप शेर हुक्म करें। माशाल्लाह पढ़िया भी सही, मुर्शिदा का बिल्ला होता है। तुम्हें केड़ा घाटी है। सही बात है। अच्छा, तेरा और उदा सिर्फ बालों का ही फर्क है जी। तुम जानते हो मुझे क्या पसंद है? आलू गोभी। तुम जानते हो मुझे क्या पसंद है? समंदर की आती ही लहरें, रात को बादलों के पीछे से निकलता हुआ चांद, और इस तहरीर का पहला लफ्ज तुम। जी ये ब्राउन शर्ट में है। चल मैं ना मैं ये कुछ एक पोएट्री है वो मैं क्या पता नहीं कहने लगा मैम, एक्चुअल में ना मेरा किसी ने वॉलेट निकाल लिया। कुछ बॉयज होते हैं जो कि गर्ल्स की बहुत ज़्यादा ना चीज़ों को नोट करते हैं कि भाई इसका रंग काला है, ये लड़की जैसे कि गांव से बिलोंग करती है, मैं इसको रिजेक्ट करता हूँ। जिड्डी डिसेंट गुफ्तगु कर रहे हैं ना, एड्डा वड्डा पोंड। नौनी के पीछे 3 घंटे फिरता रहा वो, इनू लड़की समझ रहे हैं। मैं क्या होश कर। बेसिकली गाल गुलाबी आपकी है। मेरी जी देखो, नहीं मेरे वाल भी ध्यान रखे है। मैं क्या सी ना पूंड गाजे। बेसिकली वो पोएट्री है कि मैं आख्या मियां मजनू नू के तेरी लैला ते रंग दी काली है,
मैं आख्या मियाँ मजनू नू तेरी लैला ते रंग दी काली है। मियाँ मजनू आखन लगा कुरआन दे वर्क चिट्टे उत्ते लिखी स्याही काली है, ऐ रब दी रहमत है कि गोरी की काली है। जी आप बातें तेरी करते हुए थक के सो जाती हूँ सिरहाने आसमां, जाने कहाँ मुड़ जाती है देखते देखते तुझे ये गलियाँ, तेरी तरह खुशबू चले तारे हमारी तरह रातों से मिले, सुनी नहीं जमाने ने तेरी मेरी कहानियां, कर दे कोई नवाजिशे करम मेहरबानियां, ये आरज़ू थी के देखे ये दुनिया हम जैसा कोई दीवाना ही नहीं, कर दे कोई नवाजिशे करम मेहरबानियां। बहुत फैन फॉलोइंग इनकी हो जाएगी आज के शो के बाद। ए हजे मकड़ खादा नहीं कोल बैठे आ। आपका नाम क्या है? अक्सा। ब्यूटीफुल सिंगर, पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी है, वॉइस भी बहुत अच्छी है, और बगैर म्यूजिक के आपने गाया है और बहुत स्टूडेंट है। मेरी स्टूडेंट है। हां जी, ए वो तो गर्म पानी दौड़ दी है। जी मैम, मेरा नाम महक है और मैं आपके लिए एक शायरी करना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच। चढ़ते चढ़ते पसीना आ गया, चढ़ते चढ़ते पसीना आ गया, सामने देखा हदीका मैम आ गई। हाय अल्लाह, ये सारे शेर मेनू बड़े आंदे। मैंने उसे प्यार किया था, उसने मेरे कलेजे में लात मारी। और इस तरह का गुफजूल शेर आता है। ये जो कहते हैं कुछ और करके दिखाऊं। कोई और शेर सुना दे, तुम्हें क्या सोचना पड़ेगा। मैंने खुद लिखा है जी। इश्क एक ऐसा नाम है जो इंसान कभी नहीं भूल सकता, क्योंकि हर इंसान के दिल में इश्क बसता है। इश्क एक ऐसा नाम है जो इंसान कभी नहीं भूल सकता, हर इंसान के दिल में इश्क बसता है। और फिर पसीना भी आता है। मैं सुबह सुबह लस्सी पीने गया, मैंने लस्सी पी ली, दुकानदार ने पैसे मांगे, मुझे पसीना आ गया। पानी दी टोई होवे इन्हें नहीं मुड़ना, भावे कुत्ते वाली होई हो। पानी दी टोई होवे हाँ। कश्मीर असी ले लेना भावे दुश्मन कोई होवे। अक्सा हैं आज की विनर, उनके लिए ज़ारा अहमद का बड़ा प्यारा सा जोड़ा है, जाते जाते लेके जाइएगा। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, कहीं नहीं जाइएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। बाय प्रोफेशन आपको डॉक्टर होना चाहिए था बेसिकली। हाँ, आपने मोहल्ले में कहते हैं डॉक्टर डॉक्टर। डॉक्टर होंगे तो अपने टीके को डर जाना सी। जय हो जाए डॉक्टर, टूटियां भी ठीक कर लेते। और टूटी आम तरीके ना नहीं, पैप च वड़ के ठीक कर दे। ये जो डॉक्टर होंगे इन्हें ऑपरेशन खोल के रोन लग पिया करने से हूँ की करा। वेलकम बैक टू आपके सितारे। हमारे साथ हैं अहमद, अब्दुल रहमान और ज़ारिया खान। आलिया जी, इनके बारे में जरा बताएं ना हमें। बबलू आ जाएं। बबलू उठिया, लगता पूरा स्टूडियो उठ गया। लाइंस वाले आपके, लाइंस वाले आपके। और इसको शफल करने ये पकड़े मैम सारे को। बबलू एक मिनट में देते हैं। अब आप कैसे सर? सर नहीं, मेरे को भी नहीं चुकिया जाना, देखो ना। बबलू ने शर्ट के बटन खोले, कोई फैशन नहीं है, ढिड बहुत बड़ा है। ये वाह, थैंक यू। हदीका एक आपको बताऊं बात इंटरेस्टिंग, कि दोनों लियो हैं आज। फिर
यानी हमारे शोज के ऊपर अब लियोज ही आते हैं ज्यादा. हमारे शो के ऊपर ना लियोज का कब्जा हो गया. बस देख लेना सीट पे कौन बैठा हुआ है. लियो लियो शेर को ही कहते हैं ना जी. बुर्जे असद. अहमद भी शेर है. एहो जा शेर दलिये का शिकार करता है. इसी भज के रहो जरा मेरे को. जो अहमद है इनके लिए एक फेज था स्ट्रगल का, बहुत ज्यादा स्ट्रगल की और मेनली कंफ्यूजन रहा लाइफ में कि अपने हर चीज़ के बारे में कि क्या ये ठीक है, जिसे आप सवाल उठाते रहे. और अब एक ऐसा टाइम आ रहा है जब ये चीज़ें स्ट्रगल एंड हो जाएगी और आप इस कंफ्यूजन से निकल आएंगे. जैसे ही अगला महीना आएगा आपकी लाइफ जो है उसमें क्लैरिटी आने लग जाएगी. बाय प्रोफेशन आपको डॉक्टर होना चाहिए था बेसिकली. हाँ आपने मोहल्ले में कहते हैं डॉक्टर डॉक्टर. तुसी डॉक्टर होंदे तुसी अपने टीके को डर जाना सी. जय हो जाए डॉक्टर टूटियां भी ठीक कर लेते. और टूटी आम तरीके ना नहीं पैप च वड़ के ठीक कर. इहो जिहा डॉक्टर होंदा इन्हें ऑपरेशन खोल के रोण लग पिया करना हुण की करा. और जो मेन चीज़ आपकी है जिसको आपको केयर करनी है लाइफ में वो एंगर मैनेजमेंट है. आपको बहुत ज़्यादा गुस्से का इशू रहता है और कभी कभी अचानक डिप्रेशन हो जाता है जिसकी आपको वजह समझ नहीं आती. ये दो चीज़ें हैं जिनको आपने लाइफ में कंट्रोल करना है. शादी इनकी एक ही है. शादी एक ही है और उसके बाद मुझे नहीं लगता कि और कोई औरत आपकी ज़िंदगी में आएगी. और दूसरा ये कि ये पॉलिटिक्स में लेटर लाइफ में जो एंड है ना पॉलिटिक्स में करेंगे. हालांकि बिल्कुल पॉलिटिकल नहीं है. नफ़रत छूकर नहीं इनको गुजरी. इन्होंने हर बात जो कह देनी होती है या मतलब एक ही चेहरा इनका जो है. आपको इस वक्त ऐसे लगता है जैसे थकन का एहसास है, एक बंदा थका हुआ है. आओ मालिश कर दें थोड़ी. मैं इस किस्म की मालिश करना यकीन करो मैंने अपना मसाज सेंटर खोल लेना. आहो आजकल बड़ा काम ही नहीं गए मरे ओ होर ही मैं होर. और आगे आने वाले दिनों में आप कोई चैरिटी के काम करना शुरू करेंगे. जैसे कोई सोशल वर्क, बिकॉज ये आपका कार्ड है, आपके फ्यूचर को रूल कर रहा है. सियासत और सोशल वर्क थोड़े से ऑपोजिट नहीं है. सियासतदान आते हैं सोशल वर्कर बन के फिर सोशल ठरकर बन जाए. अच्छा जी अब हमारी जो प्यारी सी हीरोइन है हदीका, आज जो लियो हमारे पास है ना जारिया, ये वाकई लियो है. इनका जो राजा है ना ये बेसिकली व्हेन यू वर बॉर्न ना तो उसे अगर लक किस्मत बहुत अच्छी आपकी सितारों में लिख दी गई तो आप चल रहे हो. जारिया का ये कार्ड है पर्सनालिटी का द एम्परर कार्ड. अपने आगे किसी को कुछ नहीं समझती. हुक्म है मैंने ये कह दिया तो ये करना है, ये चीज़ मुझे चाहिए तो ये मुझे चाहिए. और जो मैंने सोच लिया वो लास्ट वर्ड है. इसके आगे मैंने कुछ सुनना ही नहीं है. यानी स्टबर्न ऐसे ही है. और बेसिकली ये बिजनेस वूमन है. अगर आप इनके दोनों हाथ देखें ना तो इनका राइट हैंड की लाइन्स फर्क है, लेफ्ट हैंड की लाइन्स फर्क है. ओके ये एक प्रॉपर बिजनेस वूमन है. ओके रिलेशनशिप्स इनकी लाइफ में बहुत डिफिकल्ट है. लोग इनके साथ चल ही नहीं सकते. डोमिनेटिंग बाय नेचर. हाँ डोमिनेटिंग बाय नेचर. दूसरा ये कि किसी की नॉनसेंस बर्दाश्त नहीं करती. अब इनको लगता है कि इसके मुझे स्ट्रेस हो रहा है तो दबा देती हैं. यस इनके करियर के बारे में बताएं. पिछले दो साल से जारी आपके काम बिल्कुल जैसे रुक नहीं जाते. रुकते हैं आके किसी एक पॉइंट पे. लगता है कि बस आज साइन हो जाएंगे तो वो वाले मोमेंट से पहले काम डिले में चला जाता है. ये सिचुएशन आपकी ठीक होगी तकरीबन अब से 4 हफ्ते के बाद. और जो काम रुके हैं ना वो होंगे. और अगर आपसे कोई काम करवाना हो ना तो आप उनको चैलेंज कर दो. ये जख्मी शेरनी बन जाती हैं. जारिया तुम्हें चैलेंज है मेरा, तुम मुझे थप्पड़ मार के दिखाओ. हाँ वो मार भी देगी, इसमें क्या बात है. चैलेंज हो कर जेड़ा फायदे दा होए तू नुकसान दा कह. सही बात. अरे हाथ पे लगेगा ना चुप रह. जारिया जख्मी शेरनी बन के ना मुझे खा जाओ. जारिया इसे खा जाओ फिर हम दोनों रह जाएंगे. जारिया आपकी जिंदगी में बहुत जल्दी कोई आ रहा है जहाँ पे शादी हो रही है. लव मैरिज है. कैसा है वो प्रिंस चार्मिंग जरा दिखाएं. आपके जो फ्यूचर हस्बैंड है उनका कार्ड चैरियट निकलता है. फौजी है यानी वो असल में फोर्सेस में होंगे या फिर फोर्सेस में हो सकते हैं क्योंकि ये कार्ड फोर्सेस को या तबीयत गुजार करता है. अच्छा ये फोर्सेस वाले ये पर्सनैलिटी जब आएगी तो मुझे कैसे पता चलेगा कि ये वही पर्सनैलिटी है जिसके बारे में आप बता रही हैं. अभी मैं इतना क्लियरली नहीं बता सकती. क्लियर दसो ए ना हो सिक्योरिटी गार्ड ना ब्याह कर ले. अच्छा मेरा एक क्वेश्चन है कि शादी के बाद करियर. अभी तो नहीं लग रहा. अभी लगता है कि शादी के बाद उसकी एक शर्त है कि आपने काम नहीं करना. तो अब ये मैं सवाल करना चाहती हूँ ना जारिया से इसी से रिलेटेड कि अगर आपका हस्बैंड आपको शोबिज से रोकेगा और एक्टिंग से रोकेंगे तो आपका क्या उसके ऊपर रिएक्शन होगा. हदीका इसका जवाब मैं देना चाहती हूँ.
ये जिनसे मोहब्बत करती हैं ना, ये जिसे करेंगी उसके लिए कुछ भी कर गुजरेंगी टूट के फिर। और बहुत पोजेसिव हैं आप उसको किसी दूसरी की तरफ देखने भी नहीं देंगे। वाओ, देखना चाहिए भी नहीं वैसे। हाँ लेकिन ये ओवर पोजेसिव है। अल्लाह ने अखा देती है, बंदा देख रहा तो क्यों होता है। हाँ लेकिन आंखें होनी चाहिए ना, पत्थर तो नहीं होने चाहिए ना, मतलब पत्थराया ही रहे। आंखें ही हैं मेरी, एक मैंने पाथियां नहीं रखी। रहने दो, पत्थर रखे हैं जो पत्थराया ही रहते हैं। ऐसे नोनी मैं एक हिसाब लाए ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਬਣ ਲੱਗਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡੀ ਐਂਕਰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ। ਇਹ ਇੱਕ ਲੀਓ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਛਾਬੇ ਉਲਟਾ ਦਿੰਦੇ, ਗਿੱਟਿਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਗਿੱਟਿਆਂ 'ਚ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ, ਆਈ ਲਾਈਕ ਇਟ। ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਪ ਕਰਾਉਣ ਆਏ ਹੋ। ਉਹ ਬੜੇ ਗੌਰ ਸੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਾਜੀ ਵਾਹ ਅਹਿਮਦ ਭਾਈ, ਮੰਗੋਲਾਂ ਦੀ ਨਾਨੀ ਹੁੰਦੀ। ਮੰਗੋਲ ਆਪਣੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮੰਗੋਲ 'ਚ ਕਿਉਂ ਡਾਲਾ। क्यों डाला वैसे? ये जो मंगोल होते थे ना, उनकी हाँ। औरतों की मूछें और दाढ़ी भी होती थी। एक्सक्यूज मी, हां जी रानी नानी सुन, अपना नोनी नानी नोनी उनकी शेप किया करते थे ना। ये बस जो है ना, ये बस नहीं, किसी बड़े बंदे से पूछ ले, पता नहीं क्या बोलता रहता है। हदीका जी सही कह रहे हैं, मैंने इसकी नानी को देखा था, वो दिया माशाल्लाह अच्छी खासी है मूछें, और नाना इदा क्लीन शेप थी। नानी ने जदों कुटना होता सी ना, मूछां नूं वट। इसके साथ ही लेते हैं छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਚੱਲ, ਸੀਡੀ ਫਸ ਗਈ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ, ਓਏ ਦੀ ਠੰਡ ਵਿੱਚ ਕੱਛੇ ਪਵਾ ਕੇ, ਤੇ ਆਪ ਯਾਰੋ ਹੀਟਰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੈਣ ਵਾਲ ਭੁੱਲ ਕੇ ਬੁਲਾ ਕੇ। ਨੋਨੀ ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ 'ਚ ਨਾ, ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਧਰੇ, ਪੁੱਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬੁਲਾਇਆ। वेलकम बैक टू आपके सितारे। हमारे साथ हैं अहमद, अब्दुल रहमान और जारिया खान। अहमद, लाइफ में वैसे कोई रिग्रेट है? मतलब थोड़ा स्लो हूँ मैं, मुझे बातें बाद में समझ आती हैं, चीज़ें जब हो जाती हैं उसके बाद मुझे समझ में आती हैं। जैसे तो हर चीज़ ही तकरीबन मुझे, जो कोई बंदा कोई बात लगा देता है, मुझे दो दिन बाद उसका जवाब जहन में आता है कि वो मैंने कि मैं ये बात कर लेता। अच्छा। नहीं कहना सानू उनका जवाब क्यों नहीं दे रहे ना, कल समझ आनी चाहिए SMS करांगा सारे जवाब दे रहे। जारिया, आपको कोई रिग्रेट है लाइफ में? नहीं नहीं। क्या चीज़ अपनी सबसे अच्छी लगती है? कौन सा ऐसा एट्रीब्यूट, कौन सी ऐसी कोई कैरेक्टरिस्टिक जो अपना सबसे ज़्यादा पसंद हो? मुझे सबके साथ मिलजुल के रहना अच्छा लगता है, मुझे सबको इकट्ठा रखना अच्छा लगता है। और अपनी नेगेटिव चीज़ क्या लगती है? गुस्सा। गुस्सा ज़रूरत से ज़्यादा गुस्सा, और उसको चेंज करना चाहती हो? और जब वो आ जाता है तो उसके बाद मुझे भी नहीं, बाद में पता चलता है कि मुझे गुस्सा क्यों आया था, इतना ज़्यादा क्यों आ गया था। एकदम से कोई बात बुरी लगती है। फालसे का जूस पिया करो, हर इंसान के अंदर होता है ना थोड़ा थोड़ा गुस्सा। फालसे का जूस। आप दोनों हेल्थ कॉन्शियस हैं? मैं वैसे हूँ और कोशिश करता हूँ हेल्दी रहने की। नहीं तो आटा तो बनता, तुझे हो जिम शिम जाते हैं आप दोनों? जी बिल्कुल, मैं बस बाहर से चक्कर मार के चला जाता हूं। बाहर से ज़ेन में ही वर्जिश कर लेता हूं। एक्सरसाइज करनी चाहिए इंसान को। अरे जिम के बाहर जड़े पहलवान नहीं बने होंगे अहमद भाई, उन्होंने जाके गल्ला कर दे, मरो भी इंज ही खड़े हो, ज्यादा इतना जिस्म बड़ा होता। एक बार उस पहलवान ने अहमद ने टाल लिया। अब इनसे गाना सुनते हैं। मैं वैसे पाकिस्तान का बेसुरा तरीन और बेताला तरीन कुछ नहीं होता, यहाँ पे बेसुरे भी चलते हैं। नहीं, हम जो बेसुरे हैं ना उनको हम ठीक करते हैं। ये मैं वैसे रिपेयर नहीं हो सकता। असि तुहानू एक डड्डू खवाना, तुसी ठीक हो जाओगे। जारिया जी, ऐसे ही कुछ फिकर ना करो, ये कौन सा कोई यहाँ पे जजमेंट शो म्यूजिक का, ये बैठे हुए हैं जजेस यहाँ पे। मैं आंखें बंद कर लेता हूँ, तुम गाओ। ओदा पुत्र दिया जखा मान कर। आईना मूवी का सॉन्ग है नदीम और शबनम का। मुझे दिल से ना भुलाना, मुझे दिल से ना भुलाना, चाहे रोके ये जमाना, तेरे बिन मेरा जीवन कुछ नहीं, कुछ नहीं। मुझे दिल से लो
ज़नाना दिल दिया लगिया जाने ना मेरा प्यार पछाने ना कमलीनी मुटे आर हान दी कमलीनी मुटे आर हान दी दिल दिया आहा क्या बात है नोनी कमाल हो गया तू गाने ले दे जाना बस हमेशा मैं कहती हूँ गाना जो है ना ये इसने आखिरी मोहरा रखा हुआ होता है अपना बाद में हम भी सुना सकते हैं हम भी आवाज रखते हैं सुनाए ना अल्लाह का शुक्र आप सुनाए अहमद से सुनते हैं क्या ख्याल है आप प्लीज जी अहमद बीतेंगे मेरे दिन कैसे ये तेरे बिन ये तो बता जाना सी भी चली आना आके ये बता जाना बीतेंगे मेरे दिन कैसे ये तेरे बिन ये तो बता जाना अहमद कितने छुपे रुस्तम निकले हैं देखा ना मेरे बड़े कुन्ने हैं दोनों लियोस होते हैं कुन्ने थोड़े से लियोस कुन्ने कभी भी नहीं होते लियोस तो बहुत ज्यादा शेर होते हैं आलिया जी जो लियो मुंह जो मनन डाय तुसी एवी बहस पाई वैसे मेरी बात सुनो आज आलिया जी को कहें गाए नाम तो मोटरसाइकिल निकला है ਹੱਸ ਕੇ ਅਫਸੋਸ ਕਰਦੀਆਂ ਕੌਣ ਮਰਿਆ ਖਾਲੂ ਖਾਲੂ ਉੱਠ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਮੈਂ ਪਰਸੋਂ ਮਰਾਂਗਾ ਅਸਾਂ ਜਾਣ ਕੇ ਮੀਟ ਲਈ ਅੱਖ ਵੇ ਝੂਠੀ ਮੂਠੀ ਦਾ ਪਾਲੇ ਆਈ ਕੱਖ ਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਤੱਕ ਸਜਣਾ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਤੱਕ ਸਜਣਾ ਉੱਡਦਾ ਦੁਪੱਟਾ ਮੇਰਾ ਮਨ ਮਲਦਾ ਉੱਡਦਾ ਉੱਡਦਾ ਦੁਪੱਟਾ ਮੇਰਾ ਮਲ ਮਲਦਾ ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੀਟੀ ਫਸ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਭੇੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਠੰਡ ਵਿੱਚ ਕੱਛੇ ਪਵਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪ ਯਾਰੋ ਹੀਟਰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨੋਨੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਚ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੀ ਕਿਧਰੇ ਪੁੱਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬੁਲਾਇਆ ਆਲੀਆ ਜੀ ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਟੈਰੋ ਕਾਰਡ ਜੋ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਗਾ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ ਨਿਊ ਕਾਰਡ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੈਂਸਰ ਬੜੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੈਂਸਰ ਜਾਨ ਦਾ ਖਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਮਤਲਬ ਇਸ ਦੁਬਾਰਾ ਬਤਾਏ ਕੈਂਸਰ ਜਿਸ ਕਾ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਨਾ ਬਸ ਫਿਰ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਉਤਰਤਾ ਨਹੀਂ ਬੜੀ ਜ਼ਾਲਿਮ ਇਸਕੀ ਪਕੜ ਹੈ ਪਕੜ ਬਹੁਤ ਜ਼ਾਲਿਮ ਕੇਕੜਾ ਇਹ ਨਾ ਨੋਨੀ ਹਾਂਜੀ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ ਹਾਏ ਨੋਨੀ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਚਿੰਬੜ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਲੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਮਾਰ ਜਾਤੇ ਹੈ ਜਾਂ ਮਾਰ ਦੇਤੇ ਹੈ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਛੋੜਤੇ ਨੋਨੀ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨਾ ਛੇੜ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਕਮਿੰਗ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਔਰ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਕੈਰੀਅਰਸ ਕੇ ਲੀਏ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਲੱਕ ਥੈਂਕ ਯੂ ਆਪ ਲੋਗ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਕਸੈਸ ਕੀ ਹਾਈਟਸ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜਾਏ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਹਮ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੋ ਖਤਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਮੁਝੇ ਔਰ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼